सीमा न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल से शहर की हर खबर पर नजर देखते रहिए। आपका अपना न्यूज चैनल न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए आपके मोबाइल पर ताजा खबरें। बढ़ते प्रमुख खबरों की ओर सबसे पहले हेडलाइन। लगातार चोरी की वारदात बढ़ती जा रही है और जिला पुलिस को नित नई चुनौती देते आ रहे हैं। कृष्णगंज थाना क्षेत्र में सूने मकान से नकदी व जेवरात चोरी कर ले गए। लगातार सामने आ रही है। कृष्णगंज थाना क्षेत्र के केशव नगर वैशाली नगर निवासी मुकेश जैन ने सूने मकान में चोरी की वारदात को अंजाम दिया और हजारों रुपए की नकदी और सोने चांदी के जेवरात पार कर फरार हो गए। जानकारी देते हुए कृष्णगंज थाना के आईएएस गोपाल लाल ने बताया कि मुकेश जैन ने थाने पे उपस्थित होकर शिकायत दर्ज कराई। उसका पैतृक पुश्तैनी मकान केशव नगर वैशाली नगर में स्थित है, जो काफी समय से खाली पड़ा था। पड़ोसियों ने सूचना देकर बताया कि उसके मकान के ताले टूटे हुए हैं। मौके पर जब वह पहुंचे तो मुख्य द्वार समेत सभी कमरों के ताले टूटे हुए थे, जहां सोने चांदी के नकदी और सोने चांदी जेवरात को लेकर फरार हो गया। पीड़ित ने शिकायत के आधार पर कृष्णगंज थाना पुलिस में मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी। ये जो मुकेश जैन केशव नगर रहने वाले हैं, वर्तमान में हरिभवन रहते हैं। उन्होंने रिपोर्ट की कि हमारा मकान है पुश्तैनी केशव नगर वैशाली नगर में काफ़ी समय से बंद पड़ा था, जिसके पड़ोसी बताया कि ताला टूट गए हैं। मौके पर आकर देखा तो कमरों के और मेन गेट का ताला टूटा हुआ था, अंदर का सामान बिखरा हुआ था। उन्होंने रिपोर्ट दी है, कुछ सामान नकदी भी थी, कुछ जेवरात पड़े थे, जिस पर मुकदमा दर्ज किया है और जांच जारी है। परिवादी क्या बाहर में रहता है जैसे? ये दो भाई है, एक हरिभवन रहता है, एक किस्मत रहता है। ये मकान नंबर 275 केशव नगर वैशाली नगर, ये भी गोपाल लाल ASI थाना कृष्णगंज। आदर्श नगर थाना क्षेत्र की रहने वाली एक युवती के साथ फेसबुक पर दोस्त बनाकर छेड़छाड़ व अश्लील हरकत कर डरा धमकाकर ब्लैकमेल करने का मामला ITI एक्ट सहित विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया। SI मंगाराम ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि परिवादियों द्वारा 16 मई को थाने में एक रिपोर्ट दर्ज की गई, जिसमें बताया गया कि उसकी दोस्ती एक युवक से फेसबुक पर हुई। 1 साल तक युवक ने गलत नाम और गलत जानकारी देकर उसके साथ फेसबुक पर चैटिंग जारी रखी। इसके बाद वह अपना सही नाम नागौर निवासी शोहिद गौरी बताया और उसे दोस्त बनाकर डरा धमकाकर ब्लैकमेल कर रहा है। इस मामले में IPS की धाराओं एक्ट के मुकदमा दर्ज कर अधिकारी शुकुन सिंह द्वारा जांच की जा रही है। कल दिनांक 16/5/2022 को थाने पे एक रिपोर्ट प्राप्त हुई कि फेसबुक पे एक लड़का है जिसने दोस्ती करके संपर्क बढ़ाया। पहले उसने अपना आप को गलत नाम से गलत जगह का बताया, फिर 1 साल बाद उसने अपना नाम बताया शाहिद गौरी निवासी नागौर। उस रिपोर्ट पे शाहिद गौरी के खिलाफ धारा 376, 354, 384, 341, 323, 419 और 66C में ITI एक्ट में मुकदमा दर्ज कर लिया गया और श्रीमान थानाधिकारी महोदय द्वारा अनुसंधान किया जा रहा है। आपका नाम? मंगाराम ASI थाना आदर्श नगर। आम आदमी पार्टी एक्टिव मोड पर नजर आने लगी है। मंगलवार बारिश के दौरान निचली बस्तियों में पानी भरने की समस्या से निजात दिलाने की मांग के चलते ADM सिटी को ज्ञापन सौंपा। कार्य सिद्ध करने की मांग को लेकर पंजाब में चुनाव जीतने के बाद आम आदमी पार्टी अब राजस्थान में भी एक्टिव मोड पर नजर आने लगी है। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता अजमेर में भी चुनावी जमीन तलाशने लगे हैं। मंगलवार को अपने ही शहर की निचली बस्तियों में पानी भरने की समस्या को लेकर आम आदमी पार्टी की कीर्ति पठन के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं के अतिरिक्त जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपकर बारिश की शुरुआत मौसम शुरू होने से पहले नालों की सफाई की मांग की है। जानकारी देते हुए कीर्ति पाठक ने बताया कि आम आदमी पार्टी सर्वे के दौरान निचली बस्तियों में पानी भरने की समस्या सामने नजर आई है, जिसके तहत अजमेर जिले में गुजर धरती और लोहार बस्ती लोगों ने बताया कि बारिश के मौसम में नालों की सफाई नहीं होने के कारण पानी में जैसा कि हम सब जानते हैं, जब तेज़ बारिश आती है
अजमेर के जो निचली बस्तियां हैं वो पानी में डूब जाती हैं, जान और माल की हानि होती है। लगातार गरीब आदमी परेशान रहता है। इसी के लिए संवेदनशील आम आदमी पार्टी ने आज एक ज्ञापन दिया है, जिसमें ये कहा गया है कि समय रहते, क्योंकि एक पखवाड़े का ही समय रह गया है बारिश आने में, समय रहते जो नाले हैं और नालियां हैं उनकी ढंग से सफाई कराई जाए। कल आम आदमी पार्टी की एक टीम गई थी, हम लोगों ने लोहार बस्ती और गुजर धरती में लोगों को कांटेक्ट किया था, वहाँ नुक्कड़ सभाएं करी थी। वहाँ हमने देखा जो आना सागर एस्केप चैनल है, वहाँ पर उन्होंने मशीन तो रख रखी है लेकिन सफाई कुछ नहीं हो रही है, मलबा ढेर भरा हुआ है। अगर आप एस्केप चैनल की सफाई उतनी सी जगह की भी अगर आप नहीं कर पाए तो एक तो वो दीवारें टूटी हुई हैं, दीवारों में क्रैक्स हैं, वहाँ से पानी आता है, लोगों के घरों में जाता है। तो एज इट इज़ वो मलबा जो होगा वापस पानी को वो कर देगा और वापस लोगों के घरों में पानी आएगा। तो इसी के लिए आम आदमी पार्टी आज रिक्वेस्ट करने आई है, नहीं तो सड़कों पर उतरना ही पड़ेगा। दीपक, आज ज्ञापन किसको दिया आपने? जी, ज्ञापन किसको दिया? आज ज्ञापन कलेक्टर साहब को देना था, लेकिन एडीएम प्रशासन को देना पड़ा क्योंकि कलेक्टर साहब मीटिंग में है। मौसम शुरू होते ही पानी की समस्या विकराल रूप धारण कर लेती है। रोज पानी की समस्या को लेकर जिला प्रशासन को ज्ञापन सौंप रहे हैं लोग। ही पानी की विकराल समस्या सामने आने लगी है। अजमेर शहर के अलग अलग क्षेत्रों में क्षेत्रवासी प्रतिदिन जिला प्रशासन के समक्ष पानी की समस्या को लेकर ज्ञापन सौंप रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर पूरे जिले में पानी की समस्या को लेकर हाहाकार मचा हुई है। इसी कड़ी में मंगलवार को नागफणी महादेव कॉलोनी के क्षेत्रवासियों ने पानी की विकराल होती ही समस्या को लेकर जिले प्रशासन के आड़े हाथों ले लिया है। यही क्षेत्रवासियों ने खलील की जिला प्रशासन को चेतावनी देते हुए अगर प्रशासन पानी की समस्या को तुरंत निजात नहीं दिलाता है तो वह पानी की मुख्य पाइपलाइन को क्षतिग्रस्त कर तोड़ देंगे, जिसकी सारी जिम्मेदारी जिला प्रशासन की होगी। क्षेत्रवासियों ने कहा कि नियमित रूप से पानी की सप्लाई नहीं होने पा रही है और उन्हें निजी स्तर पर महंगे दाम में पानी के टैंकर मंगवा रहे हैं, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति खराब हो रही है। समस्या आ रही है। भाई हम आए हैं बड़ी नागपानी काबरा भवन के पीछे, क्या महादेव कॉलोनी। एक एक बूंद के लिए पानी के लिए हम तरस रहे हैं। अब हम धंधा करें या पानी भरें या हमारे छोरा छोरी को फांसी लगा दें, कमाएंगे तो बच्चे को क्या खिलाएंगे। काबरा हम पार्षद के पास हो आए, फिल्टर पे हो आए, हाथ जोड़ लिए तो क्या उनके भी पैर पड़ लें। वो क्या भाई हमारे से पैर पड़े तो हम पैर भी पड़ सकते हैं, लेकिन पानी की सुविधा तो करें ना। क्या 4-4 5 बार हो आए, आज देखेंगे, आज देखें क्या देखेंगे ये लोग। क्या हम धंधा नहीं करें, मतलब हमारे छोटे छोटे को फांसी लगा दें। पानी नहीं मिलेगा तो कैसे काम चलेगा हमारा है। अब 1 किलो फिल्टर से वो हम क्या बोलते हैं टैंकर मंगाते हैं तो 1 किलोमीटर आगे खड़ा कर देता है टैंकर वाला। खारा पानी और खारा पानी कैसे पिए, फिर भी पीना पड़ रहा। अब 1200 1500 1200 1500 का एक टैंकर आता और फिर भी वहाँ फिर टैंकर आता तो बाल्टी भर भर के लाओ। क्या थिएटर पाइप लगा। अजमेर संभाग के सबसे बड़े अस्पताल जवाहरलाल नेहरू वाहन पार्किंग के पैसे वसूले जाते हैं, लेकिन वाहन खड़े करने की कोई व्यवस्था नहीं है। जवाहरलाल नेहरू अस्पताल के वाहन पार्किंग के पैसे वसूले जाते हैं, लेकिन वाहन खड़े रहने के लिए कोई व्यवस्था नहीं। इस भीषण गर्मी में सुबह से शाम तक वाहन धूप में खड़े रहते हैं। अस्पताल प्रशासन वाहन पार्किंग के लिए टीन शेड लगाए जाए, जिससे वाहन धूप में खड़े ना रहें। अस्पताल के अंदर हर व्यवस्थाएं बड़ी ख़राब है। खासकर आप देखेंगे पीछे की तरफ पार्किंग की जो स्थिति है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है। जो गवर्नमेंट की तरफ से जिसको पार्किंग का ठेका दिया जाता है उसको उसमें मेंशन होता है कि आप उसमें टीन शेड लगाएंगे, लेकिन जिस प्रकार से यहाँ पे गाड़ी खड़ी करी जाती है और जो मरीज़ के परिजन आते हैं जिनको जिस प्रकार से असुविधा का सामना करना पड़ता है, यहाँ पर धूप में गाड़ियाँ खड़ी हैं। कुछ मरीज़ के परिजन है जो भीड़ की वजह से अभी कोरोना चल रहा था तो बाहर खड़ा होना पड़ता था, उनको शेड। स्मार्ट सिटी योजना के तहत आना सागर रामप्रसाद घाट पर बने पाथवे के क्षतिग्रस्त होने पर आम आदमी पार्टी ने रोष जताया। स्मार्ट सिटी की योजना के तहत अना सागर के चारों ओर पाथवे बनाया गया, जहां रामप्रसाद घाट के बने पाथवे क्षतिग्रस्त होने पर आम आदमी पार्टी की कीर्ति पाठक ने स्मार्ट सिटी प्रशासन और जिला प्रशासन को आड़े हाथों ले लिया। जानकारी देते हुए आम आदमी पार्टी के कीर्ति पाठक ने कहा कि पाथवे में निर्माण के दौरान
सही ढंग से नहीं किया गया और कार्य के दौरान मटेरियल का भी सही इस्तेमाल नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि रोज अजमेर में हजारों की संख्या में जायरीन आते हैं जो कि अनासागर राम प्रसाद घाट पर भी आते हैं। इस पाथवे के क्षतिग्रस्त होने पर पूरा फर्श अंदर से धंस रहा है, जिसमें कभी भी कोई बड़ा हादसा हो सकता है। जिला प्रशासन की ओर से यहाँ कोई सुरक्षा की व्यवस्था नहीं है और इसे दुरुस्त कराने का कार्य नहीं किया जा रहा है। जी, हम लोग जब यहाँ से निकलते हैं अक्सर तो यही देखा जा रहा था कि जो स्मार्ट सिटी योजना के तहत ये जो वो बनी है, पाथवे जो बना हुआ है सारा, तो ये जो पूरा एरिया है अगर आप ध्यान से देखें तो दीवार तक सब में दरारें पड़ चुकी हैं। तो इसका सीधा मतलब यही है कि भर्ती ढंग से नहीं हुई एक तो, दूसरा जो मटेरियल यूज़ किया गया है वो मटेरियल भी सही नहीं है और सही तरीके से काम नहीं हुआ है। अब आप देखें तो यह बहुत सारा ज़ायरीन है जो हज़ारों की संख्या में रोज़ अजमेर में आता है। तो वो जो ज़ायरीन है वो यहाँ पर प्रशासन ने जो ये बल्लियाँ बांध रखी हैं और कोई भी पुलिस का अरेंजमेंट नहीं है, तो वो लोग लगातार इसको तोड़ करके, आप देख सकते हैं वो टूटा हुआ है, तोड़ करके यहाँ आते हैं और अपने दानवीर जो लोग हैं यहाँ पर जो दाना डालते हैं वो भी डालते हैं। तो प्रशासन, अगर कल को कोई जान की हानि हुई तो प्रशासन क्या इसी तरीके से हाथ और पल्ला झाड़ता रहेगा? यहाँ पर पूरी व्यवस्था होनी चाहिए, यहाँ पर मतलब पुलिस की व्यवस्था होनी चाहिए ताकि किसी को अंदर नहीं घुसने दे। कितने समय पहले से है ये, इसको आज तक इसमें काम करने का बीड़ा नहीं उठाया। तो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट का ये मतलब नहीं है कि आप बनाओ, उसको खराब होने को छोड़ दो और आप आगे निकल लो। स्मार्ट सिटी का मतलब है स्मार्ट एडमिनिस्ट्रेशन भी देना। तो इसीलिए प्रशासन से रिक्वेस्ट तो नहीं, प्रशासन से मांग है ये कि कृपया इसको आप देखें। अगर आप नहीं देखते हैं तो आम आदमी पार्टी अपने स्तर पर जो करना चाहेगी वो करेगी। वरिष्ठ अध्यापक परीक्षा 2016 के अभ्यर्थी 19 अप्रैल से लगातार राजस्थान लोकसभा के बाहर धरना देकर प्रदर्शन कर रहे हैं। आज मंगलवार आमरण अनशन पर बैठ गए हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग के बाहर धरना देकर बैठे अभ्यर्थी कन्हैयालाल चौधरी ने जानकारी देते हुए बताया कि वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 के सुप्रीम कोर्ट में विभिन्न विषयों में 6 संयुक्त अपील पर आदेश होने के बाद केवल सामाजिक विज्ञान के रिजल्ट हमारा हक मांगते नहीं, किसी से भीख मांगते। हम हमारा हक मांगते नहीं, किसी से भीख मांगते। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 पूरी करो, पूरी करो। आरपीएससी हाय हाय। जी, वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 जो इसका रिसपल और वेटिंग आरपीएससी ने कुछ सब्जेक्ट का जारी भी किया है और कुछ का जारी करना है, और अधिकारियों की लाल फीताशाही की वजह से हम 5 साल से परेशान हैं, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से। आज हम बेरोजगार वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 के रिसपल और वेटिंग रिजल्ट जारी करवाने हैं तो आज से आमरण अनशन पर बैठे हैं और 19 अप्रैल से धरना जारी है, लेकिन इसके बावजूद की कोई सुनवाई नहीं हुई। वीर शिरोमणि सम्राट पृथ्वीराज की जयंती के उपलक्ष्य में तारागढ़ स्थित सम्राट पृथ्वीराज चौहान स्मारक की 25वीं वर्षगांठ के अवसर पर खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। चौहान की जयंती के उपलक्ष्य में और सम्राट पृथ्वीराज चौहान स्मारक की 25वीं वर्षगांठ के अवसर पर खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन 4 मई से आयोजित किया जाए। जो ओपनिंग हुई टूर्नामेंट की, क्या है इसका? ये पृथ्वीराज चौहान जो स्मारक है उसकी 25वीं सालगिरह के उपलक्ष्य में बहुत से स्पोर्ट्स के इवेंट्स हो रहे हैं, जिसमें शूटिंग है, आर्चरी है। उसी के श्रृंखला में आज हमने टेनिस का टूर्नामेंट आरंभ किया है, जिसमें कई इवेंट किए हैं। गर्ल्स और बॉयज़ के अंडर 16 के इवेंट है, ओपन सिंगल्स है, ओपन डबल्स है, और इसमें करीब 50 के करीब खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। और ये आयोजन हिलव्यू स्कूल ऑफ टेनिस कुंदन नगर में हो रहा है, राजकोट छात्रावास के अंदर। आपका नाम बता? मेरा नाम भरत सिंह चौहान है और मैं टेनिस कोच हूँ मेयो कॉलेज गर्ल्स स्कूल में, और टेनिस के डेवलपमेंट के लिए हम एजुकेशन में काम करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं मधु इजाजत चाहते हैं, फिर मिलेंगे ताजा खबरों के साथ।